टॉर्च, कुछ काम करना है। अनिमा वॉच तैयार। अनिमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो टॉर्च? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। चलो चलें। उतरने के लिए तैयार हो जाओ टॉर्च। वो बाल बचे। अरे सुनो, खुद को संभालो। चलो ठीक करें। ऐसा कुछ भी नहीं जो अनिमा टूल ना कर सके। टॉर्च बदमाश कुत्ता। वो मुझे सावधान रहना होगा। नहीं। अब हम क्या करें हम? ठीक है। अनिमा वॉच क्रियाशील। अनिमा पॉग जाओ। कोई है? हमें तुम्हारी मदद चाहिए। चलो उसे बचाते हैं। चिंता मत करो, हम तुम्हारा ध्यान रखेंगे। टीम टूलबॉक्स आ रही है। वाह, ये चलना चाहिए। खुद को संभालो। वो गजब का है। चलो चलो। हिम्मत मत हारो।
बढ़िया काम। आज बहुत कारनामे किए। टीम टूलबॉक्स, मिशन पूरा हुआ। चलो शुरू करें। अच्छा बच्चा। ए चुआवा, वुप्सी डेज़ी। मैं तुम्हारे लिए तैयार हूँ। मुझे बुरी भावना आ रही है। टॉर्च, बदमाश कुत्ता। जायंट बीन पर एक समस्या है, तुम्हें जल्दी करनी होगी। टीम टूलबॉक्स, सभी कॉल्स का जवाब दें। जायंट बीन पर एक आपातकालीन स्थिति है। ट्रैकोडाइल ने कुछ ऐसा खा लिया है जो उसे नहीं खाना चाहिए था और अब वह उसके गले में अटक गया है। चाहे वो कितनी भी कोशिश कर ले, वो उसे नहीं निकाल पा रहा। तुम्हें जल्दी से उसे ढूंढकर वो चीज निकालनी होगी, इससे पहले कि उसका गला घुट जाए। मुझे और धीरे चलना चाहिए। बाप रे, टकराने से बचे। जरा ध्यान से। सब कुछ ठीक हो जाएगा। डरने की जरूरत नहीं। सही बोला टॉर्च। चलो देखते हैं। क्या तुम वही सोच रहे हो जो मैं सोच रहा हूँ टॉर्च? याहू! गाड़ी चलाना मजेदार है। मैं इसके बारे में निश्चित नहीं। अब हम क्या करें हम? समझ गया। मेरे पास एक योजना है। अरे नहीं, ये क्या हो रहा है? लगता है तुम्हें कुछ मदद की जरूरत पड़ेगी। क्या हम वेलीफेंट को बुलाएं? तुम्हारा खोदक दोस्त। एनिमा वॉच क्रियाशील। एनिमा पॉग जाओ।
सावधान रहो, ध्यान केंद्रित रखो। तुम सबसे शक्तिशाली हो। स्किपिडू, बढ़िया। खुद को संभालो, जरा ध्यान से, वो गजब का है। तुमने बहुत बड़ा हाथ मारा जॉनी, बहुत बढ़िया टीम टूल बॉक्स। हम सबको दावत मिलनी चाहिए। जरा धीरे। जॉनी और टॉर्च जो मिलके करे काम, वो है दोस्त महान। चलो नई तरकीब लगाते हैं। वो हो, वो हो। हैं? ओ, हाँ? आओ टॉर्च। चलो टॉर्च, कुछ काम करना है। हाय टीम टूलबॉक्स, समुद्री तट पर एक समस्या है। विलीफेंट मुसीबत में है। वो तट पर रेत का महल बना रहा था। लेकिन बैटरी कम होने के कारण विलीफेंट सो गया है और लहरें बढ़ रही हैं। टीम टूलबॉक्स, तुम्हें विलीफेंट को जगाने में मदद करनी होगी। लहरें उसकी ओर बढ़ रही हैं। अनीमा वॉच तैयार। अनीमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो टॉर्च? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। हाँ, चलो चलें। उतरने के लिए बढ़िया जगह। मेरे पास एक योजना है। ये चलना चाहिए। वो शायद ये इतना उपयोगी नहीं। वाव!
बेहतरीन। अरे बाप रे, यहाँ खतरा है। हे? टॉश, बदमाश कुत्ता। अनिमा वॉच के उपयोग का समय आ गया है। अनिमा वॉच क्रियाशील। अनिमा पॉग जाओ। मेरे दोस्त, हमें तुम्हारी मदद चाहिए। आओ इस पर जुट जाएं। जल्दी करो। वो गजब का है। मदद करने में कोई बुराई नहीं। वो हो। चलो शुरू करें। कृपया अपनी शक्ति से सावधान रहो। बेहतरीन। बहुत बढ़िया। टॉश, दे ताली। जो मिलके करे काम, वो है दोस्त महान।